रात में आती है ज़्यादा खांसी, तो ये 2 उपाय दिलाएंगे इससे छुटकारा। खांसी जो कभी भी हो सकती है, तो इसे लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। परेशानी की बात तब है जब ये लगातार कई दिनों तक बनी रहे, क्योंकि अभी मानसून पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। ऐसे में सर्दी जुकाम के साथ खांसी भी परेशान कर सकती है। लेकिन अगर आप उन लोगों में शामिल हैं जिन्हें दिन के बजाय रात में ज़्यादा खांसी आती है, जिनकी वजह से नींद डिस्टर्ब हो जाती है, तो इसके लिए आज आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताएंगे जिन्हें आजमाकर आप पा सकते हैं इस समस्या से जल्द राहत। नंबर 1, अदरक और गुड़। गुड़ का इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए कई मायनों में फ़ायदेमंद होता है। नेचुरल शुगर होने की वजह से ये खून में बिल्कुल ग्लूकोज के लेवल को नहीं बढ़ाता, तो खांसी दूर करने के लिए गुड़ को अदरक के साथ खाना चाहिए। इसके लिए कटोरी में थोड़ा सा गुड़ गर्म कर लें और इसमें अदरक को कद्दूकस कर लें। उसका रस निकालकर इसमें मिला दें। कुछ दिनों तक लगातार इसका सेवन करें, फर्क नज़र आने लगेगा। शहद और अदरक। खांसी दूर करने में शहद और अदरक का इस्तेमाल आज तक नहीं बल्कि काफ़ी पुराना और कारगर घरेलू नुस्खा है। इसके लिए अदरक का रस निकाल लें और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें। सोने से पहले इसका सेवन कर लें। ध्यान रहे इसके बाद पानी नहीं पीना है। हफ्ते भर के इस्तेमाल से ही असर नज़र आने लगेगा। नंबर 2, काली मिर्च और नमक। खांसी दूर करने का तीसरा और कारगर इलाज है काली मिर्च और नमक का सेवन। इसके लिए एक बर्तन में कुटी हुई काली मिर्च लेकर इसमें थोड़ा सा नमक मिलाएं, साथ ही थोड़ा सा शहद। सोने से पूर्व इसका सेवन करें। खांसी से राहत दिलाएगा, जिससे आप सुकून भरी नींद ले पाएंगे। ऐसे ही हेल्थ से जुड़े उपचार पाने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।